अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में हंसता मुस्कुराता रखे। आज मैं बनाने जा रही हूँ बैंगन का भरता। बहुत मज़े का बनता है और बहुत डिफरेंट लगता है। आप अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं जो कि वैसे बैंगन नहीं खाते, क्योंकि ये बहुत यमी बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिए हैं 2 अदद बैंगन, 1 मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने चॉप कर लिया है, 2 मीडियम साइज़ के टमाटर, हाफ कप धनिया, 10 अदद लहसुन के जवे, 4 अदद हरी मिर्चें, 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, 1 टेबलस्पून पिसा हुआ सूखा धनिया, हाफ टेबल स्पून साबुत ज़ीरा। नमक आप हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करें। 1 टीस्पून पिसा हुआ ज़ीरा, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और 1 टीस्पून हल्दी। सबसे पहले हम बैंगन में कट्स लगा लेते हैं। इस तरह से हमें पता भी चल जाता है कि बैंगन हमारा खराब तो नहीं। इस तरह कट लगाने हैं हमने और फिर इस तरह इसमें हरी मिर्च डाल देते हैं। इस तरह इसका बड़ा ही अच्छा फ्लेवर आता है। एक कट में हमने हरी मिर्च और इस तरह से लहसुन डाल देते हैं। ये देखें, इस तरह से मैंने बैंगन में कट्स लगाकर इनमें हरी मिर्च और लहसुन डाल दिया है। इस तरह जब हम इन्हें रोस्ट करेंगे तो इनका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब सबसे पहले हम बैंगन को चूल्हे के ऊपर रोस्ट कर लेते हैं। इस तरह से हमने बैंगन को चूल्हे पर रखकर रोस्ट करना है। हमने मीडियम आंच रखनी है ताकि ये अंदर तक अच्छी तरह से कुक हो जाए और जो हमने इसमें हरी मिर्चें और लहसुन डाले हैं उसका फ्लेवर अच्छे से इसमें आ जाए। एक तरफ से बैंगन हमारा अच्छे से सीख गया है। अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं। इस तरह से हमने इसको हर तरफ से पकाना है। बैंगन हमारा अच्छे से हो चुका है रोस्ट। अब हम इसके छिलके उतार कर इसका गुदा निकालेंगे, लेकिन उसके लिए हमें इसको अच्छी तरह से पहले ठंडा होने देंगे। बैंगन ठंडे हो चुके हैं। अब सबसे पहले मैं इसका ये वाला पार्ट सेपरेट कर दूंगी। इस तरह से हमने इसकी स्किन को सेपरेट कर देना है। ये भी बहुत गर्म है। एहतियात के साथ इस तरह से हम सारा इसको लगा करके इसका गुदा निकाल देंगे। देखिए, अच्छी तरह से मैंने इसके ऊपर से इसकी स्किन बाहर दी है। अब हम इसको मैश कर लेते हैं। ये बैंगन हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इसका मसाला रेडी कर लेते हैं। मिनट पकाने के बाद लहसुन अदरक की स्मेल थोड़ी ख़त्म हो जाएगी। फिर हमने इसमें सूखे मसाले डालने हैं और सूखे मसाले डालने से पहले हमने इसकी आंच बंद कर दी है। बाद देखिए आप इसमें
ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है, मसाला अच्छे से भून गया हमारा। अब हम इसमें नमक ऐड करते हैं। मसाला अच्छे से भुन गया है, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें बैंगन ऐड कर देते हैं। बैंगन और मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और ये हमारा भरता रेडी हो चुका है। अब लास्ट में हमने इसमें हरा धनिया डालना है। इसमें धनिया बहुत ज़्यादा डलता है और धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है। अब हम लास्ट में इसमें धनिया ऐड करके इसको मिक्स कर देते हैं और फिर मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। बैंगन का भरता हमारा रेडी हो चुका है। आप देखें, ये देखने में जितना मज़ेदार लग रहा है, इसका फ्लेवर भी उतना ही मज़े का होता है। बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है। आप बनाएं, आप ट्राई करें, आपको लाजमी पसंद आएगा। मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।